वाटर फ्लो टेस्ट कर रहे हैं पाइपलाइन की। ये D1 चैम्बर है, D1 से हमारा D3 में जाएगा। डाल दो डालो डालो। D1 से हमारा D3 में जाएगा। ये हमारा जा रहा है D1, D1 से आया D3। अभी हम D2 में डालेंगे। D2 से जाएगा हमारा D4 में। इसमें डालो, यहाँ पे डालो। D2 में डाला। अब D3 में D4 में आया, देख सकते हैं सारा पानी। और डाले पानी वहाँ पे। वो देखिए हम वहाँ पर पानी डालना है। अरे बाल्टी भर के डाल दीजिए। यहाँ ठीक है, बाल्टी भर के डालो साहब। उसमें डायरेक्ट पानी डाल रहा है यहाँ पे। ये हमारा आएगा इसमें। फुल प्रेशर से पानी आया है, ठीक है। अब इसमें डालिएगा D3 में, D4 में। D4 से हमारा D3 में जा रहा है। अभी आप उस पर डालेंगे D4 में और D3 में आएगा। अभी इसमें डालना है D4 में और D3 में आएगा। ये देख सकते हैं पूरा एक बाल्टी पानी डाले हैं। और डालिए आधा बाल्टी डालोगे क्या? आधा बाल्टी पानी डालेगा, पूरा एक बाल्टी डालिए। ठीक है, डालो डालो बढ़िया। हाँ डालो, हाँ सही है, ठीक है। पूरा पानी का आ रहा है फोर्स। अब ये D3 से जा रहा है D6 में। इसमें पानी डालेंगे, हमारा D6 में जाएगा। पाइप का फ्लो टेस्ट इसमें डालेंगे हम D3 में। पूरा डाल दो एक बार में। हाँ इसमें डालेंगे, ये आएगा हमारा इसमें। देखिए आ रहा है पानी। और ये हमारा पाइपलाइन सीधा जाकर मेन बाहर के चैम्बर में कनेक्ट है, वहाँ पे वो सीधा चला जाता है बाहर में, ठीक है। आ जाओ, अब इसमें डालेंगे हमारा D5 में। D5 से जाएगा D6 में। वो डालना है पानी और ये D6 में आएगा। ठीक है।